तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। ये देखिए हमारे पास आया है जियो F320B मॉडल। इसमें जो है देखिए कस्टमर का कहना ये है कि मोबाइल जो है ऑटो रीस्टार्ट हो रहा है। इसमें जो है अधिकतम ऑटो रीस्टार्ट का प्रॉब्लम जो आता है ये माइक की वजह से आता है। अगर हम माइक रिप्लेस कर देंगे, लाइक और सपोर्ट और सब्सक्राइब करें दोस्तों। माइक रिप्लेस कर दीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे ही हमारे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।